अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई होप कि आप लोग सब खैरियत से होंगे जी। पुरानी से पुरानी खांसी का आज मैं आपको इलाज बताऊंगी। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा खांसी होती है, खुश्क खांसी होती है, रात के टाइम बहुत ज़्यादा खांसी का जब हमला होता है तो मरीज़ इंतहाई परेशान हो जाता है। वो कहता है कोई ऐसी चीज़ मिल जाए कि हाँ मैं खाऊँ और मुझे फ़ायदा हो जाए। तो ज़रूर आपको फ़ायदा होगा जो मैं आज आपको रेमेडी बताने वाली हूँ। आप किचन में जाएँ, किचन के अंदर ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। किचन आपका बहुत बड़ा दवाखाना है। आपने करना क्या है कि आपने अजवाइन लेनी है, काली मिर्च लेनी है और इसके बाद आपने लेना है काला नमक और उसके बाद आपने लेना है शहद। अब आपने इस रेमेडी को किस तरह बनाना है, क्वांटिटी का ख्याल रखिएगा। सबसे पहले तो 1 चम्मच आपने अजवाइन लेनी है और उसको तवे पर भून लेना है। जब ये देखें कि जलाना नहीं है, जब देखें कि अच्छे तरीके से भून गई है अजवाइन, तो आपने इसको ठंडा करना है। ठंडा करके इसका पाउडर बनाएं। इसके अंदर आपने आधी चम्मच जो है काली मिर्च का पाउडर मिला देना है। इसी तरह ही आधा चम्मच काला नमक का पाउडर मिला दें। जब ये अच्छे तरीके से सारी चीज़ें मिक्स हो जाएँ तो 4 चम्मच आपने खालिश शहद के इसके अंदर ऐड कर देने और इसको मिक्स कर लेना है। ये बहुत अच्छा सा एक मजून सा बन जाएगा। आपने इसको जार में रखना है, कांच वाले में रखिएगा। रात को आपने मरीज़ को आधा चम्मच चटा देना है। ऊपर से पानी, दूध, चाय कुछ नहीं देना। बस ये रेमेडी आपने इस्तेमाल करवानी है और जी मरीज़ को कहना सो जाएँ। सुबह आप देखेंगे कि मरीज़ की खांसी में काफ़ी हद तक फ़ायदा हो चुका होगा। छोटे बच्चे हैं, आप उनको जो है एक जो आधे चम्मच से भी कम आप बच्चों को चटा सकते हैं। बड़े हैं वो 1 चम्मच ले सकते हैं। ठीक है जी, ये रेमेडी आपको मायूस नहीं करेगी। इसको बनाकर ज़रूर इस्तेमाल करें। अपने तक ये वीडियो नहीं रखनी, दूसरे लोगों को वीडियो ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी लोग जो है फ़ायदा हासिल कर सकें और आप लोगों के लिए दुआ हो जाए। ये सदका जारिया होता है, जो दूसरे लोगों को हम बहुत कीमती कोई चीज़ बता देते हैं तो उनको भी फ़ायदा हो जाता है। तो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा जो है दुआएँ करेंगे वो लोग, तो आपके बेड़े पार हो जाएंगे जी। बहुत शुक्रिया, आपने मेरी वीडियो को देखा सुना और ये रेमेडी आपको मायूस नहीं करेगी। आपने ज़रूर मुझे फ़ीडबैक देना है कि ये मेरी बताई रेमेडी आप लोगों को कैसी लगी। तो आज के बहुत ही खूबसूरत अल्फाज हैं जी। सुकून कल्ब से बढ़कर कोई शय नहीं, ये वो दर है कि जहाँ मुतमईन है हम। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अगर आपको कोई नुस्खा नहीं समझ आ रहा या आप नहीं बना सकते, मुश्किल लग रही है, आपको असली दवाई नहीं मिल पा रही, तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर ऑर्डर करें। फेसबुक अकाउंट पे विजिट करें। अगर आप टिकटॉक पे वॉच कर रहे हैं तो टिकटॉक पे मेरा अकाउंट फॉलो करें बाजी परवीन के नाम से। तो जब दवाई फ़ायदा दे दे, अपना फीडबैक लाजमी देना है। आपके प्यारे से कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा जी। इंशाअल्लाह ताला फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।